बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मैस्टर कापी यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम इस वीडियो में ये सीखने वाले हैं। इस मशीन में ये लेज़र जेट मशीन है HP लेज़र जेट 1536 DNF MFP। इसमें एक प्रॉब्लम है, अभी आप लोग को दिखाई दे रहा हूँ। मैं इसको पावर ऑन कर देता हूँ और अब ये देख, तो ये इसमें प्रॉब्लम है। अभी देखते हैं कि इसके असल प्रॉब्लम तो ये यहाँ पर गियर असेंबली में है, लेकिन किसी वजह से हो रहा है। तो चले अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस कवर को ओपन करने के लिए ये 5 स्क्रूज लगे हैं, जैसे कि मैं आपको दिखाई दे रहा होगा। इस 5 स्क्रूज को केयरफुली ओपन कर देना है और गियर बॉक्स को हटा देना है। गियर बॉक्स को हटाने के दौरान ये ध्यान रहे कि कोई गियर मतलब गुम ना हो जाए। इसमें स्प्रिंग भी होते हैं, तो केयरफुली इसको हटा देना है। जैसे कि मैंने कवर ओपन किया तो इसको आपने केयरफुली एक साइड पे रख देना है। और एक बात ये भी याद रहे कि जब गियर बॉक्स ओपन करते हैं तो इसमें जहाँ पे गियर लगे होते हैं इसको आपने ध्यान से देखना है कि अपनी जगह पर दोबारा लगा सकें। तो इसमें जो मेन गियर है इसको मेन बेल्ट गियर कहते हैं। या मैं नीचे वाला जो गियर है बड़ा, इसको अगर मैं घुमाऊँ तो साथ जो मेन गियर बेल्ट गियर है वो साथ नहीं घूम रहा है, क्योंकि इसमें इसकी जो गियर है ये बिल्कुल डैमेज हो चुकी है, नहीं ख़त्म हो चुके हैं। तो इसको अगर मैं दोबारा भी आप लोग को दिखाई दे रहा हूँ, जैसे कि मैं इसके बेल्ट को इधर, ये देखें, इसको बेल्ट को घुमा रहा हूँ, बट ये जो 2 गियर लगे हुए हैं बड़े, ये इसके साथ नहीं घूम रहे। तो मेन रीज़न ये है, ठीक है। ये गियर आपने चेंज करना है। तो इसके लिए ये नीचे वाला गियर पहले निकाल देना है। नीचे वाला गियर निकालने के बाद फिर ऊपर वाला गियर जो है वो केयरफुली निकाल देना है, ठीक है। इस गियर को निकालने के बाद आपने जो मेन गियर है उसको निकालना है। बस आपका काम फिर हो गया। और मैं गियर भी दिखा देता हूँ। हाँ, एक बात, इसकी प्राइस क्या होगी। मुझे दोस्तों ये मिला था क्वार्ट से। इसकी प्राइस है मुझे 1600 रुपये का पड़ा था, ठीक है। तो इसकी प्राइस वैसे ज़्यादा होगी नहीं, बट लोकल बाज़ारों में इसी तरह मिलते हैं, ठीक है। तो ये गियर है, आप लोग को मैं क्लोजली दिखा दूँ तो ये बिल्कुल ख़त्म हो गया है, ठीक है। तो इसीलिए ये शोर इन आवाज़ कर रहा था मशीन। तो अभी मैं नया गियर दिखा देता हूँ। ये नया गियर है, ठीक है। ये मेन बेल्ट गियर ये लिखा होगा। और आपने गियर जब लेना हो तो ये ध्यान रहे कि अपने मशीन यानी मॉडल का गियर ले, अपने मॉडल से मैच हो, या जो पुराना गियर हो उसको साथ लेकर जाएं कहीं शॉप पे। तो ये आप लोग को दिखाई दे रहा है, ये नया है। तो उस तरीके से दोबारा इसको लगा देना है, बेल्ट भी लगा देना है और स्क्रूज़ भी लगा देने हैं, ठीक है। तो इस एक और बात, ये जब गियर ख़राब हो तो इसमें कौन कौन से प्रॉब्लम आ सकते हैं, ठीक है। पहले ये है कि पेपर जैम भी होगा, मशीन शोर भी कर रहा होगा, यानी पेपर जैम होगा। जब भी आप प्रिंट दोगे तो फिर पेपर जैम प्रॉब्लम देगा, क्योंकि ये मेन गियर है, इसके साथ सारी पुली घूमती है। जो भी सिस्टम है, हीटर यूनिट है, ये ऐसे मेन गियर के साथ ही घूमते हैं। तो ये प्रॉब्लम देगी। अभी मैं मशीन को आप लोग को कॉपी का कमांड देता हूँ, ठीक है। ये मैंने कॉपी की कमांड दी और मशीन ने कॉपी कमांड लिया है और मशीन भी ऑन है। आप लोग को दिखाई दे रहा होगा। अल्हम्दुलिल्लाह ये मशीन बिल्कुल ठीक ठाक हो चुका है।